एक दिन उस बूढ़ी दादी को एक चमकता हुआ अंडा जमीन पर पड़ा मिला। उसने वो अंडा एहतियात से अपने सहन में रख दिया। अगली सुबह वो हैरान रह गई क्योंकि अंडे से एक सुनहरी मुर्गी निकली। दादी खुश हो गए और मुर्गी के दे हुए सुनहरी अंडे बाजार ले जाकर बेचने लगी। लेकिन जब वो बकरी के साथ बाजार गई हुई थी तो एक चालाक चोर आया और सुनहरी मुर्गी उठाकर भाग गया। जब दादी और बकरी घर वापस आए तो मुर्गी गायब थी। ये देखकर दादी गमगीन हो गई और बकरी ने चीख चीख कर रोना शुरू कर दिया क्योंकि किसी ने वीडियो को लाइक या